ठीक है, वो एमो देखते कि पहले हमें कौन सी गन की एमो मिलेगी। यहाँ है बैकपैक, लैंड माइन। ओ नहीं, ये तो नहीं उठा सकते। यही लेते, ठीक है। ले सकते हम को भी फेंक देते हैं। इनमें भी कुछ नहीं ले सकते हम। मेरे को पता था कोई आया गाइस, कि वो बंदा आवाज आ गई थी। कहाँ रखा, हमें तो कहीं मिला भी नहीं है। अरे यार, काय को उठा लिया मैंने। इसमें तो कहीं दिख ही नहीं रहा। अरे वहाँ रखे होंगे तेरे पास। चार पाया इसमें तो नहीं है, तू अलमारी में तो नहीं है। फटाफट खा ले, बगल में मारूंगी ना। कैंपिंग कर लेते हैं गाइस। गाइस आपको पता है मैं अभी क्या खा रहा हूँ? किसने मारा इसको? वो रहा। हमने 2 किल कर लिए हैं। अभी फिर से कैंपिंग करते हैं, लेट जाते हैं यहाँ पे और फिर से अपना चोकोस खाने लगते हैं। इससे हमें शक्ति मिलेगी। स्कैनर में बंदे आ सकते हैं ना, अगर मैं भी जाऊं तो बंदे दिख जाएंगे। बंदे नहीं है क्या? चलो जहाँ जाए स्कैनर जाएगा वहाँ जाते हैं, क्योंकि हमें बंदे मिल सकते हैं। ठीक है भाई। अरे गाइस स्कैनर तो भग गया। ओ भाई, अरे स्कैनर कहाँ चले गया? साथ ही हैं हम। एक ले सकते हैं और मैक्स 7 या शॉटगन या कुछ भी। हमें बीमा से ट्रिप पे जाना पड़ेगा। जब तक ये जाता है मैं थोड़ा खाता हूँ।
और बीमा शक्ति लगता तो नहीं है बीमा शक्ति पे बंदे होंगे। गाइस ये कार 98 यहाँ से इसने यहाँ से मारी, मतलब ये दो बंदे हैं क्या? अरे यार गाइस चलो कोई बात नहीं, बैक कर।